नमस्कार, आप देख रहे हैं आवाज आपका और आपके साथ है MS परदेसी। आइए आपको लिए चलते हैं सीधे मनोरमा सिटी में आयोजित सीमांचल मीट कार्यक्रम में। जी हाँ, आपको बता दें कि ये डिबेट सभी के लिए एक बराबर है। इसमें सभी नेतागण पहुंचे हैं और खास करके सभी जगह से सवाल करने वाला व्यक्ति भी पहुंचे हैं, जहां पर कि सीधा सवाल होगा और नेताजी जवाब देंगे। आइए आपको सीधे लिए चलते हैं मनोरमा सिटी, जहां पे सवाल कर रहे हैं रमन कुमार यादव जी और बम भोले यादव जी और जवाब दे रहे हैं नेताजी। चालू करने के जगह पे वो बंद भी हो गया और बियाडा को जमीन दिया गया, जिसके चलते लाखों किसान, लाखों बेरोजगार लोगों, लाखों मजदूरों का ये स्थिति है कि बनमनखी से वह अन्य प्रदेश, अन्य विकसित राज्य में से जाने के लिए मजबूर हो रहा है, जिसके चलते हम लोग काफी दुखदायी हैं। और मैंने माननीय हमारे सांसद महोदय संतोष कुशवाहा जी से मैं आग्रह करूंगा कि आप इस बनमनखी के धरोहर जगहों, आपको जो विरासत मिला है जनता का, उस पे कम से कम बनमनखी के लाखों किसान, लाखों बेरोजगार लोगों पे आपने अपनी सदन में आवाज उठा करके बनमनखी की जगह को आप अपनी ओर से उनको चर्चा में लाएं और बनमनखी के लाखों किसान को विकसित के रूप में देखने का काम करें। आप जवाब देंगे। बनमनखी चीज है, धमकी दी जाती है, उनकी सुरक्षा के लिए आप और आपकी सरकार ने क्या सोचा है? उनकी सुरक्षा के लिए जो पुलिस सिस्टम है, वही पर फिर से होगा सवालों का वार। और हमारे साथ जुड़ चुके हैं हमारे पूर्णिया सांसद संतोष कुशवाहा जी। बहुत बहुत और जवाब भी आप लोग ही देते हैं, तो ये इसका जवाब बेहतर आप लोग दे सकते हैं। और हम लोग जहाँ रहते हैं खूंटा गाड़ के रहते हैं, इसीलिए जहाँ है खूंटा गाड़ के हैं। यहाँ पे पासपोर्ट कार्यालय नहीं था, हम लोगों ने पासपोर्ट कार्यालय पूर्णिया में खुलवाने का काम किया। इंजीनियरिंग कॉलेज हमारा बन के 5 साल से यहाँ पे पढ़ाई हो रही है, किसी भी महाविद्यालय बना, मदरसा बोर्ड की शाखा खुलवाई, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की शाखा यहाँ पे पूर्णिया में खुला। पटना के बाद अगर कोई शहर होगा जहाँ पे शहर के बीचों बीच राज्य सरकार के पैसे से 6 लेन सड़क का निर्माण हुआ। और उसके बाद अगर हम चले ग्रामीण क्षेत्रों की अगर बात करेंगे तो बहुत लंबी बात जाएगी। कितना हम लोगों ने सड़कों का जाल बिछाने का काम किया है, चाहे वो सड़क राज्य सरकार के पैसे से हो, चाहे वो प्रधानमंत्री सड़क योजना से हो, चाहे राज्य के खजाने से मुख्यमंत्री संपर्क मुख्यमंत्री सड़क योजना के माध्यम से हो। जो हमारा पश्चिमी बेल्ट हुआ करता था 2014 के पहले महरूम था। अगर यहाँ पे धमधा से लेके बहारा बिहारीगंज की सीमा तक की अगर बात कर रहे हैं हम लोग, तो आज 110 करोड़ की लागत से राज्य सरकार के पैसे से धमधा बहारा बिहारीगंज 24 फीट चौड़ी पक्की सड़क हम लोगों ने बनवा दिया। पहले वो सड़क की क्या हालत होती थी, वो ग्रामीण कार्य विभाग की 3-4 टुकड़ों में सड़क बटी हुई थी। सड़कें हैं जो पूर्णिया से बनमनखी की ओर जाती है और उसी के रास्ते मधेपुरा में जाती है। उस सड़क की क्या दुर्घटना हमें लगता है सर और उसी हालत में उस पर मैं बताना चाह रहा हूँ, क्योंकि NH 107 की आप बात कर रहे हैं। 2017 में इसका कार्य प्रारंभ हुआ और हम लोग इसके पहले जब 14 में जीत के गए तो माननीय मंत्री जी से मिलकर हम लोगों ने, गडकरी साहब काम करने वाले मंत्री से कहीं विषय नहीं है उसके बारे में, और उन्होंने हम लोगों को आश्वस्त किया और उन्होंने रोड स्वीकृत किया। 17 के लास्ट में काम प्रारंभ हुआ और जो संवेदक थे उसमें गेमन इंडिया, और उनकी स्थिति काफी खराब है, दयनीय है। उसको लेके हम लोगों ने माननीय मंत्री जी से बीच में कई बार मिले कि साहब आप, पहली बार जब मिले तो उन्होंने कहा कि मैं तेज करवाता हूँ। उसके बाद थोड़ा काम हुआ, फिर वो कछुए की गति से चल रहा है। फिर माननीय मंत्री जी से हमने कहा या तो आप इसको दीवार करो, दूसरे कंट्रैक्टर को बहाल करो, इस रोड को तेज गति से बन जाए ताकि पूर्णिया के लोगों को, मधेपुरा सहरसा और सहरसा के लोगों को क्या कहते हैं महसूस जाने में तकलीफ नहीं हो। यह सड़क बनना जनहित में जरूरी है। लेकिन गडकरी जी ने कहा कि अगर आज मैं ऐसे दीवार कर देता हूँ तो ये कोर्ट चले जाएंगे। इस तरीके से अगर दूसरी शादी भी करना होता है तो पहले से तलाक लेना पड़ता है। और इसीलिए संतोष जी आप
इसको ठोक पीट के हम लोगों को काम करवा लेना, इसी में बुद्धिमानी है। और हम लोग निरंतर इसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं और काफी काम हुआ है। इतना हम लोगों ने सड़कों का जाल बिछाने का काम किया है, चाहे वो सड़क राज्य सरकार के पैसे से हो, चाहे वो प्रधानमंत्री सड़क की योजना से हो, चाहे राज्य के खजाने से मुख्यमंत्री संपर्क मुख्यमंत्री सड़क योजना के माध्यम से हो। जो हमारा पश्चिमी बेल्ट हुआ करता था 2014 के पहले महरूम था। अगर यहाँ पे धमधा से लेके बरारा बिहारीगंज की सीमा तक की अगर बात कर ले हम लोग, तो आज 110 करोड़ की लागत से राज्य सरकार के पैसे से धमधा बरारा बिहारीगंज 24 फीट चौड़ी पक्की सड़क हम लोगों ने बनवा दिया। पहले वो सड़क की क्या हालत होती थी, वो ग्रामीण कार्य विभाग की 3-4 टुकड़ों में सड़क बटी हुई थी। अच्छा, उसमें क्या समस्या है? कराने का काम जो सड़कें हैं सो पूर्णिया से बनमनखी की ओर जाती है, नहीं उनके बारे में और उन्होंने हम लोगों को आश्वस्त किया और उन्होंने रोड स्वीकृत किया। 17 के लास्ट में काम प्रारंभ हुआ और जो संवेदक थे हेमन इंडिया और उनकी स्थिति काफी खराब है, दयनीय है। उसको लेके हम लोगों ने माननीय मंत्री जी से बीच में कई बार मिले कि साहब आप पहली बार जब मिले तो उन्होंने कहा कि मैं तेज करवाता हूँ उसके बाद थोड़ा काम हुआ, फिर वो कछुए की गति से चल रहा है। फिर माननीय मंत्री जी से हमने कहा या तो आप इसको दीवार करो, दूसरे कंट्रैक्टर को बहाल करो, इस रोड को तेज गति से बन जाए ताकि पूर्णिया के लोगों को, मधेपुरा सहरसा और सहरसा के लोगों को क्या कहते हैं महसूर जाने में तकलीफ नहीं हो। यह सड़क बनना जनहित में जरूरी है। लेकिन गडकरी जी ने कहा कि अगर आज मैं ऐसे दीवार कर देता हूँ तो ये कोर्ट चले जाएंगे। इस तरीके से अगर दूसरी शादी भी करना होता है तो पहले से तलाक लेना पड़ता है। और इसीलिए संतोष जी आप इसको ठोक पीट के हम लोगों को काम करवा लेना, इसी में बुद्धिमानी है।